वाहिगुरु जियो। जब जरिए तब होए भस्म तन, रहे किरम दल खाई, काची गागर नीर परत है, या तन की यह बड़ाई, काहे भैया फिर तो फूलिया फूलिया। जब दास मास उर्दमुख रहता, सो दिनों कैसे भूलिया रहा। ज्यों मधुमाखी त्यों सठोर रस, जोर जोर तन किया, मरती बार ले हो करिए, भूत रहन क्यों दिया। देहुरी लो बरी नार संग पही, आगे सजन सुहिला, मरघट लाओ सब लोग कुटंब भयो, आगे हंस अकेला। कहत कबीर सुनो रे प्राणी, परे काल ग्रस कुआ, झूठी माया आप बंधाया, ज्यों नलनी ब्राह्म सुआ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। दीन दुनी दे मालक गरीब नवाज सचे पातशाह, धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे पावन दरबार दियां हाजरियां भर रही गुरु सवारी सात संगत जीओ, अकाल पुरख वाहिगुरु जी ने अपार बख्शिश कृपा कीती है। सतगुरां दे पावन दरबार विच सज के बड़ी एकाग्रता प्रेम सहित आप जी ने गुरु पातशाह जी की पावन बाणी के पाठ अते कीर्तन गुरु सवारियां पासों सरवण कीते हन। भगत कबीर जी का उच्चारण किया होया पावन शब्द राग सोरठ विचों आप जी ने सरवण किया है। पाठ दे रूप विच सांझे हुए इस शब्द नूं गुरु ग्रंथ साहिब महाराज दे पावन अंक नंबर 654 दे उपरों आपां पढ़िया है। भगत कबीर जी महाराज ने इस मुबारक शब्द राही मनुखी जीवन की हौमै नूं टारगेट करदिआं निशाना बणाउंदिआं साडे इस विकार दे उत्ते प्रहार करदिआं साडे इस विहार दे उत्ते चोट करदिआं होइआं सानूं जीवन दी एक अटल सच्चाई जो वापरदी आ रही है वापर रही है और वापरदी रहेगी
ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਬੌਧਿਕ ਤਲ ਉੱਤੇ ਪਰ ਜਿਸ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਸ ਸੱਚਾਈ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਭਗਤ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਗਉ ਨਾਲ ਵੇਖਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵਾਂਗੂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਟੀਚੇ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਸ ਆਧਾਰ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਫੀਲ ਸਾਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਹੋਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਭਰਮ ਇਹ ਪਵੇ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਹੀ ਵੱਡਪਣ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਾਣ ਪੈ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਦਾ ਬੈਲੈਂਸ ਵਿਗੜ ਜਾਏ, ਤਵਾਜਨ ਵਿਗੜ ਜਾਏ, ਉਸ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਹਉਮੈ ਵਾਲਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ, ਈਗੋ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਵਸਤੂ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਉਦਾਹਰਣ ਮਾਤਰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮਾਇਆ ਦੀ ਦੌਲਤ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਤੇ ਜਾਇਦਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਤੇ ਰੁਤਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਤੇ ਸ਼ੌਹਰਤ ਜਾਂ ਪਦਵੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਸੇ ਤਾਕਤ ਦੀ ਗੱਲ, ਰੂਪ ਦੀ ਗੱਲ, ਵਿੱਦਿਆ ਦੀ ਗੱਲ, ਧਰਮ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਭਾਵ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਬੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨੀਵਾਂ ਵਿਖਾਉਣ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਈਏ ਵੀ ਆਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਮਨੁੱਖ ਮੇਰੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਉਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬਰਾਬਰ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਦਮਨ ਕਰਨ ਲਈ, ਦਮਾਉਣ ਲਈ, ਇੱਕ ਧੌਂਸ ਦੇਣ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਪਣਾ ਲਈਏ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਹਉਮੈ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਹੈ। ਈਵਨ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਜੋ ਸਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਇਸ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਲੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸ ਮਜ਼ਹਬ ਵਾਲੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਲੇਬਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਤਲ ਉੱਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਹੀਣ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਾਤ ਦੀ ਹੋਮੈ, ਬਰਾਦਰੀ ਦੀ ਹੋਮੈ, ਨਸਲ ਦੀ ਹੋਮੈ, ਰੰਗ ਦੀ ਹੋਮੈ, ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ। ਈਵਨ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਧਰਮ ਕਰਮ ਦੱਸੇ ਗਏ ਵੀ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੈ। ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੰਮ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਵਜੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਰਮ ਕਾਂਡੀ ਰੂਪ 'ਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੀਆਂ ਗਈਆਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਲਿਆ। ਉਹ ਕਰਮ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਬੰਦਾ ਧਰਮ ਕਮਾ ਰਿਹਾ, ਧਾਰਮਿਕ ਬੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਰਮ ਕਾਂਡਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਧਰਮੀ ਵਿਹਾਰ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਵਖਰੇਵਾਂ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਕਰਮ ਕਾਂਡਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਧਰਮੀ ਮੰਨ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਪਣਾਉਂਦੇ ਵੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਚਾਰਦੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਧਰਮੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਬੜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਧਰਮ ਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਨਹਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਹ ਕਰਦਾ, ਕੁਝ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸਾਹਮਣੇ। ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਵੇਖੋ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪਹਿਰਾਵਾ ਵੀ ਸਧਾਰਨ ਹੋਵੇ, ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਜੀਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਗੁਣ ਹੋਣ, ਤਿਆਗ ਹੋਵੇ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੋਵੇ, ਪਰਉਪਕਾਰ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਉਹ ਸ਼ੋਅ ਅਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕ ਕਹਿਣਗੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਦੁਨਿਆਵੀ ਬੰਦਾ।
ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕਰਮ ਮਿਥ ਕੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਵੀ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੀ ਧਾਰਮਿਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇਕ ਅਮਲ ਉਹਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਖਬਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਮੰਨਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਆਮ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮਨੁੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੀਤੇ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਹੀ ਗਰੂਰ ਪਾਲ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਏ, ਤੇ ਪਾਲਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਤੀਰਥ ਬ੍ਰਤ ਅਰਦਾਨ ਕਰ ਮਨ ਮੈਂ ਧਰੈ ਗੁਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਨਿਹਫਲ ਜਾਤ ਤੇ ਜਿਉਂ ਕੁੰਚਰ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਤੋ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਵੀ ਉਹ ਕਰਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਧਾਰਮਿਕ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਕਰਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਹਉਮੈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਔਰ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖਤਰਨਾਕ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਭੁਲੇਖਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਧਰਮ ਕਮਾ ਰਿਹਾ। ਪੈਸਾ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭੁਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾ ਰਿਹਾ, ਤਾਕਤ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭੁਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਕਤ ਇਕੱਠੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਦਿਸਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਤਾਕਤ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸੱਤਾ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸ਼ੌਹਰਤ ਦੀ ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਰੂਪ ਰੰਗ ਆਕਾਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗਰੂਰ ਕਰੇ, ਸਾਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਪੱਲੇ ਧਰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਗਰੂਰ ਕਰੇ। ਇਹ ਅਜੀਬ ਖੇਡ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਮਾਰੂ ਕਿਸਮ ਦਾ ਤੇ ਖਤਰਨਾਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਆਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰੋਗੇ? ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਦਾ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਇਲਾਜ ਸਮਝਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਅਭਿਆਸ ਮੰਨਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਹੀ ਗਰੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਟੇਕ ਕੇ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਉਹ ਆਖੇਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦਾ ਪਾਪੀ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਇਲਾਜ ਦੱਸੋਗੇ? ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਧਾਰਨ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਦੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸਕਦੇ। ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿਉਂ 24 ਘੰਟੇ ਪੈਸਾ ਪੈਸਾ ਕਰਦਾ, 2-4 ਮਿੰਟ ਕਿਤੇ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਕਿਉਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ੌਹਰਤ ਦੀ ਧੌਂਸ ਦਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਿਉਂ ਪਦਵੀ ਦਾ ਡਰਾਵਾ ਦਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਿਉਂ ਤਾਕਤ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਕੀ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ? ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਰੱਖ ਲਈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਆਖਾਂਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਘੜੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਬਹਿ ਕੇ ਕੋਈ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹ ਕਰੀ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਸਮਝ ਆਏ। ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਨ ਦਾ ਹੀ ਗਰੂਰ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਜਿਹੜਾ ਧਾਰਮਿਕ ਪਹਿਰਾਵਾ ਪਾ ਕੇ ਹਉਮੈ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਜਾਏ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੱਲ ਹੈ? ਉਦੋਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਇੰਨੀ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕਹੀਏ ਵੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰ, ਧਰਮ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਾ, ਕੋਈ ਧਰਮ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ, ਕੋਈ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹ, ਕੋਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰ, ਇੰਨੀਆਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਲਾਜ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਇੰਨੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸਣੇ ਸਨ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਰਦਾ, ਇਦੋਂ ਅਗਲਾ ਰਾਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਰੋਗ ਹੈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਹਿਣ ਦਾ ਹੀ ਹੰਕਾਰ ਹੈ, ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹੀ ਗਰੂਰ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਬਣਨਾ ਸੀ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਬਣਦੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਮਨ ਮੈਂ ਧਰਿਆ ਗੁਮਾਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾਨਕ ਨਿਹਫਲ ਜਾਤ ਤੇ ਜਿਉਂ ਕੁੰਚਰ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਇਹ ਵੀ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਦੂਜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੌਲਤ, ਸ਼ੌਹਰਤ, ਰੂਪ, ਆਕਾਰ, ਪਦਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਤਾਕਤ, ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਰੂਰ ਤੋਂ, ਉਸ ਅਗਿਆਨਤਾ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅਗਲੀ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦੀ ਸਟੇਜ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਨਾਕ ਸਟੇਜ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬਿਰਤੀ ਨੂੰ ਜੇ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਫੋੜਾ ਫਾੜੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਝਾਤ ਨਾ ਮਾਰੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਨਾ ਕਰੇ, ਆਪਣਾ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਪੈਂਡਾ ਨਾ ਵੇਖੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਦੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਦੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਖੱਟਿਆ ਕੀ ਹੈ, ਗਵਾਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਕਮਾਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਛੱਡਿਆ ਕੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਦੇ ਜੋੜ ਘਟਾਓ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਲਈ ਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਮੁਬਾਰਕ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ
फरमाया कि दे का हे भैया हे भाई का दे ले फिर तो फिरदा है भाव तू विहार करदा है फूलिया फूलिया हंकार विच तू फुलिया नहीं समारिया हौमै ते गुरूर नाल भरिया पिया तेरे विहार विचों हौमै दा प्रगटावा हुंदा है। जब दस मास उर्द मुख रहता तेनू पता है तेरा मूल की सी माता दे गर्भ विच तेरी पैदाइश होई तेरिया अकलां तेरी शकल तेरा रूप तेरा रंग तेरिया शौहरतां तेरिया दौलतां तेरे धर्म कर्म जो कुछ भी जिन्हां चीज़ां नूं तू अज प्राप्ति दसदा है जिन्हां चीज़ां नूं तू अपनी कमाई दस के अज उन्हां दा गुरूर ते माण करदे आ तू दूजिया नाल भैड़ा विहार करदा है कित्थे सां। इस पानी ते जिंतू करिया माटी का लै देहुरा करिया हजूर महाराज कहिंदे ने तेरी घाड़ तो उस मालक वाहिगुरु ने रक्त बिंद कर निम्यागन उधर मझार उर्द मुख कुचील बिकल नरक घोर गुबार सो दिन कैसे भूलिया भाव तू अपने मूल नूं क्यों भुल गया कि उस मालक वाहिगुरु ने एक जर्रे तो पानी दे कतरे तो तेरी होंद कायम कर दिती तैनूं सिरजणहार वाहिगुरु ते भुल गया उस पैदाइश का जो प्रोसैस कुदरत ने तेरा रचया है आला दर्जे का वह तेनों भुल गया यानी कि तू अपने मूल में तो विसार ही दिता है उस समय ही तू भुल गया ते अज तेनू को पुछ के वेखे तू कहना मेरी बरादरी मेरी जात मेरी बोली मेरी नस्ल मेरा रंग मेरी अकल मेरी शकल मेरी दौलत मेरा धर्म कर्म मेरिया पदवियां ये सारिया चीज़ों का तू भार चुक के जीवन का पेंडा तय करदा है ते आए दिन तेरा ये बोझ तेरा ये भार घटन की बजाय वधदा तुरिया जाता है। महाराज गुरु रामदास साहब सच्चे पातशाह का यह वाक आप पढ़ते हाँ काम क्रोध नगर बहु भरिया मिल साधु खंडल खंडा हे पूर्व लिखत लिखे गुर पाया मन हर लिव मंडल मंडा है कर साधु अंजुलि पुन वड्डा है कर डंडौत पुन वड्डा है रहाओ। अगे वाक अन साकत हर रस साध ना जाने साध नहीं साध दद्दे नाल स्वाद साध आएगा उत्तम पुरख नेक आचरण वाला पुरख ददे नाल साद स्वाद टेस्ट साकत कौन है जिसने सिरजनहार सर्वव्यापी अखंड परमेश्वर वाहिगुरु की होंद का एहसास नहीं माणिया उदा स्वाद नहीं जाने उस आनंद विच कदे मगन नहीं होया साकत हर रस साद ना जाणिया क्यों तेने अंतर होमै कंडा उदे अंदर हौमै दा कंडा है चुभन है ज्यों ज्यों चले है चुभै दुख पा जिन्हां ने कदे नंगे पैरी सफर किया उन्होंने पता है पैर दी अड्डी विच कंडा वज जाए ते कंडा वज के टुट जाए उदी नोक मास विच रह जाए कई बार विखाई भी नहीं देंदा तो जो तुम तुरते हो जो अड्डी जमीन पर लगती है तो चुभती है पीड़ सिर तक जाती है वो चस्क उन्होंने आप चस्क कहने जी एकदम तुहाडे दिमाग तक चली जाए जो तुम पैर चुक ले रहे हो तो तुम्हें आराम मिलता जब तुम अड्डी फिर नपी जाती है अगला कदम रखते हैं तो फिर चुभती उन्होंने जिन्ना चिर कढ़िया नहीं सी जांदा ना तो कमाल की गल है भी कई बार कोल सूई उपलब्ध नहीं सी हुंदी ते दूजे कंडे नाल पहला कंडे दी नोक कढ़ ली जांदी सी इस तरह भी हुंदा कंडे नाल कंडा कढ़ लैण ते जां फिर घर जाना ते सूई लैके ते पहला उहनूं कढ़णा भी तुरिया नहीं जांदा चस्क पैंदी है ते उहदे निकल दी देर है तुसीं आराम नाल तुर सकदे हो हुण ज्यों ज्यों तुसीं एक भी कदम तुरदे हो तां उह चुभदा है। महाराज ने आख्या हौमै दा कंडा तिन्ने अंतर हौमै कंडा है
ज्यों ज्यों चले। वो बंदे जदों भी लाइफ कितने भी जाते हैं, यानी कि कितने भी उन्होंने मौका मिलता है, जिथे भी उन्होंने स्पेस जरा जिनी तुम दो, वो सब तो वह विखावा कि चीज़ का करेंगे, अपनी होमवर्क। उन्होंने तुम एक मिनट गल कर मौका दे दो, एक मिनट उन्होंने सुनना शुरू कर दो, एक मिनट उन्होंने तुम खुल के अपने आप का इजहार करने की गल कर दो। उन्हों का एटीट्यूड, उन्हों का विहार, उन्हों का जो कर्म है, वो तो बार बार वो अपनी ही खेड दसन की रवानदारी में रहेंगे भी मैं आ हाँ मैं आ, यानी कि वो अपने आप को दसन की कोशिश करेंगे, मेरी प्राप्ति की, मेरी कालना की, मैं वड्डा क्यों। मजाल है कितने सौ गल चो एक गल च भी वो ये कह देन भी इतने मैं गलत सा, जां इस इतने मेरे च घाट है, जां इतने मैं उस बंदे की अकल का कायल हो गया। वो उन्होंने सौ की सौ गल चो ही तुहानू लगेगा सारी दुनिया इस बंदे की ही कायल है। सौ मूर्ख बंदा इसनों मिलया, कल्ला ही उन्हां च सियाणा सी। ये भी हो सकता भी वह मिलता ही मूर्खां नूं होवे, भी उन्हों को अज तक सियाणा मिले ही ना हो। यह भी हो सकता है भी सारे उन्होंने कमजोर ही मिले होना, अज तक उन्होंने को तकड़ा मिले भी ना हो, पर क्योंकि वो उन्हें उहदे दसण दा मंतव अपने आप नूं वड्याउणा, अपने अंदर दी होमै दा इजहार करना। तो ये उहदे मंदे भाग ने जे उन्होंने अज तक कोई अपने तो वध गुणी नहीं मिलिया, ये उहदी कोई चंगियाई नहीं है। उन्होंने अरदास करनी चाहिए है कि वाहिगुरु मेरे तो भी कोई गुणी मनुख मैनू मिले, कोई भला मनुख मैनू मिले, ता कि मैं उहदे कोलों कुछ चंगियाई ग्रहण कर सकां। ये तो उहदी कोई जिंदगी दे विच आपां नूं खड़ोत ही कह सकते हैं कि जे उन्होंने अज तक कोई उहदे तो भला बंदा नहीं मिलिया, तो इहदा मतलब है कि उहदी जिंदगी किसी जगह पर रुकी हुई है। क्योंकि असीं तो अरदास विच यही मंगते हैं, सही प्यारे मिल जिन्हां मिलिया तेरा, तो जे उन्होंने नहीं मिलिया, उन्होंने जो सौ दा सौ मूर्ख ही मिले जिंदगी कमजोर ही मिले, गलती मिले, तो वो अरदास कबूल नहीं पई, तो फिर उन्हें अगले नूं मन्ने ही नहीं कि यह सियाणा जां भला है। तो पातशाह जी इस करके कहिंदे हन, एहसास रख जब जरिया तब होए पसम तन। ओड़क नूं जदों शरीर चों प्राण निकल जाते हैं, जदों इस शरीर नूं कोई साड़ दिंदा है, तदेई पसम स्वा राख बन जाती है, रहे किरम दल खाई जे उसनों कबर च पा दिता, चंद कीड़िया की खुराक बन जाता है। काची गागर नीर परत है, या तन की है बड़ाई, जिमें कच्ची मिट्टी का घड़ा उहदे च आपां पानी पा पा के रखते हैं, पानी उहदे च कदे भी नहीं रहे, तुसीं ना भी कढ़ो तां भी एक एक बूंद सिम के वह घड़ा अपने आप खाली हो जाता, तो घड़ी नूं कोई तोड़े ना तो गल भी उस पानी नाल ही जाता। हजूर कहिंदे ने या तन की है बड़ाई, तो जिंदगी दे किन्ने साह ढाए ने, साह आउंदे रहे जांदे रहे आउंदे रहे जांदे रहे, जिंदगी पुरानी हुंदी रही, शरीर हंडदा रहा, शरीर गलदा रहा, कमजोर हो गया, बस इस तरह उस घड़े वांग ये तन है। ते पातशाह जी फरमाउंदे ने ज्यों मधुमाखी त्यों सठोर रस जोर जोर तन की है, जिवें मधुमक्खी शायद इकट्ठा करने वाली मक्खी किन्ने फुलां ते बैठ के थोड़ा थोड़ा करके शायद इकट्ठा कर दी है, फिर की हुंदा है वो शायद दा किन्नियां हजारां मक्खियां एक छत्ता भर लैंदियां ने, ते एक आदमी आउंदा है वो थल्ले धूनी बालदा है, मक्खियां उड जांदियां ने अपना बचा करन लई, ते सारा शायद वो चोक के इकट्ठा करके चलिया जांदा। इस तरह जरूर कहिंदे ने हे मूर्ख, दूजियां नूं लुट के, दूजियां दी जेब कट के, दूजियां दी रोटी खो के, तैनूं ये रहा भी मैं इन्ने गंज जोड़ लवां, इन्ने खजाने भर लवां, ते लुट्टण वाले कई बार बाहरों नहीं आउंदे, घरों ही कोई ना कोई उठ पैंदा, उह इक वार ही सारा कुछ खा खर्च के वरत के ते भांडे खाली कर दिंदा, उहनूं लगदा मेरे लई इकट्ठा कीता, मेरे लिए सारा कुछ बनाया, जे मैं नहीं वरतना तो किने वरतना।
ज्यों मधु माखी त्यों सठोर रस जोर जोर धन की आ मरती बार। ओड़क नूं जिन्हें इन्ना कुछ इकट्ठा किया, जिस वेले उहदे शरीर चों प्राण निकल जाते हैं, लेव लेव करिए। अगलियां दी भी मजबूरी है, लंबा समा रख नहीं सकते। भूत रहन कहिंदे इत्थे भूत दा अर्थ कोई भूत ना बेताला नहीं, इत्थे भूत दा अर्थ है गुजरिया होया बंदा। उस गुजरे हुए बंदे नूं फिर कोई रहण नहीं दिंदा, उहनूं फिर काली पा लैंदे ने अगले पी लै चलो हुण इहदा की करांगे। उही देही है, उही शरीर है, पर उहदे विचों जदों भौर उडारी मार गया, चेतना निकल गई, श्वास आने बंद हो गए, हरकत खत्म हो गई, तो एक मिट्टी दे समान हो गया। देहुरी लो बरी नार संग पई। कबीर साहब महाराज जिस इलाके विच रहिंदे सन, उत्थे अज भी कई इलाकों विच रिवाज है, औरत अर्थी नाल नहीं जाती, शमशान घाट तक औरतां नहीं जांदियां, केवल मर्द जांदे ने। कई इलाकों च ऐसा रिवाज नहीं है, उत्थे औरतां मर्द सारे ही जांदे ने। कबीर साहब जी दे इलाके विच इह रवायत सी कि औरतां घर दी दलीज तक ही जांदियां, इस तों अगे सारे भाई सज्जन जिहड़े सन उह ही लै के जांदे अर्थी नूं। उहदी उदाहरण दित्ती, देहरी लो दिल्ली तक दरवाजे तक बरी नार संग पई। वह औरत जिस नाल तों वरिया गया, व्याया गया, वह गई, उदों अगे उहनूं समाजिक बंधान मुताबक जाण दी आग्या नहीं। अग है सज्जन सुहेला, अगे वह सुख देण वाले सदा मित्राचारी निभाउण वाले सज्जन नाल गए, रिश्तेदार भैण भरा होर सारे मर्द। मरगट लो सब लोग कुटंब भयो, ते उह कित्थों तक गए जितों तक शरीर की संभाल उन्हें करनी सी, आखिरी रस्मां करनियां सी। अग है हंसे केला, उदों अगे भौर जोत आत्मा उहदा सफर ते कल्ले दा ही है। शरीर नूं जिहड़े सुहेले सज्जन सन, सुख देण वाले, मुश्किल वेले बौड़न वाले, जो भी कुछ नहीं कर सकते। फिर फरमाउंदे हन, कहत कबीर सुनो रे प्राणी। हे मनुख, कबीर जी आखदे रे सुन मेरी गल, परे काल ग्रस कुआं, पर यह घड़ी आउण तों पहलां वी तूं किसे मौत की फाई च फसिया, तैनूं पता है, तूं तां कल्ली इह मौत मानदा ना भी शरीर चों प्राण निकल गए ते मौत हो गई। नहीं, एक मौत विच तूं पहलों वी फसिया होया है। परे काल ग्रस कुआं, तू इहो जे खूह च डिग्गिया पिया है जिथे ते मौत जिहड़ी है तैनूं चार छवेरों घेरी खड़ी है, ते खूह चों तेरे कोलों निकलण दी कोई समर्था जां जुगत नहीं है। वह की है? हंकार अते स्वार्थ दे खूह विच तूं डिग्गिया। जानी तू अपना सारा जीवन स्वार्थ अते हंकार दे हवाले कीता है, ते जीवन नूं सुचज्जे ढंग नाल नहीं जीविया, आत्मक जीवन दा आनंद नहीं माणिया, झूठी माया आप बंधाया, नाशवंत चीजां दे विच तू अपने आप नूं फसा के रखिया है स्वार्थ अते हंकार दे अंदर। तेरी दशा ज्यों नलनी भ्रम सूआ, जिवें तोते नूं फड़न वास्ते शिकारी एक नलनी नली नलकी ला के उहदे उत्ते दाणे पा दिंदा, फिर उहनूं फसाउंदा सी, जानी इक यंत्र बना के। ये चीज़ां तेरे लिए एक हंकार, तेरा एक यंत्र है तेनूं फसाउण दा, एक बार तू इहदे च फसिया सारी जिंदगी नहीं निकल पाए। स्वार्थ दे यंत्र, वाशना दे यंत्र विच तू एवें फसदा गया उस तोते वांग, ते उहनूं जे मालक पिंजरे विच वी पढ़ा दे ना वी मैं आजाद हाँ, उन्हों सिखा दे ते वह पिंजरे विच बैठा भी बोली जांदा मैं आजाद हाँ, मैं इत्थे खुश हाँ, क्योंकि उन्हों सिखा दिता गया, उहदी मानसिकता बना दिती गई। गरीब नवाज कृपा करन, शब्द का उपदेश साडे सभना दे मन हिरदिया च वसे, महाराज उहियां भुल्लां चुकां दी खिमा बख्शण, अदब सहित गुरु फतेह नाल सांझ बनाइए। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।